वेलकम बैक टू माय चैनल किचन विद ज़ारा में। तो आज जो हम बनाने जा रहे हैं वो है चिकन स्टीम पीस। तो चलिए हम इसकी रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने एक कढ़ाई में हमने गोश्त ले लिया था। इसको हमने बड़े बड़े पीसों की शक्ल में हमने मंगवा लिया था। अब हम इसका ब्लड निकालने के लिए इसके अंदर 1 चम्मच हम नमक ऐड करेंगे। ये हमने इसके अंदर इसको हमने डीपली कट लगा लिए थे पीसों के अंदर। अब हम इसके अंदर इसका ब्लड निकालने के लिए 1 चम्मच नमक ऐड कर रहे हैं। और ये हमने और सिरका लगा के हमने इसको आधे घंटे के लिए छोड़ देना है ताकि जो चिकन का हमारा ब्लड है ना सारा वो निकल जाए। ये हमने इस पर 2 टेबल स्पून सिरका था हमारे पास, वो हमने इसके अंदर ऐड कर दिया है। अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और इसको आधे घंटे के लिए हमने छोड़ देना है ताकि जो चिकन का हमारा ब्लड है ना, मतलब चिकन हमारी अच्छी तरह से ब्लड सारा निकाल दे और पीसों में हमारा कोई भी ब्लड ना रहे। हमने थोड़ा सा इसमें पानी ऐड कर दिया था और नमक और सिरका हमने लगा के रख दिया था। आधे घंटे के लिए हम इसको ब्लड निकालने के लिए इसको हम छोड़ देंगे। अच्छा, तो चिकन का ब्लड हमने निकाल लिया था। अब हमने एक बड़ी सी परात ले ली है। अब हम इसकी मैरिनेशन स्टार्ट करेंगे। हमने ये इमली ले ली थी, इमली का गोदा हमने निकाल लिया। अब हम इमली इसके अंदर ऐड कर देंगे। अच्छे से हमने इसके अंदर इमली ऐड कर लेनी है। इमली हमने इसके अंदर ऐड कर लेनी है। अच्छा, मैं लगा रही हूँ 1-2 घंटे के लिए। आप इसको ओवरनाइट भी लगा के रख सकते हैं क्योंकि मुझे फ़ौरन फ्राई करना है, इसलिए मैं फ़ौरन ही मसाला लगा के 2 घंटे का रेस्ट देकर फिर हम इसको मतलब फ्राई करेंगे, स्टीम भी और फ्राई भी। अब हम इसमें कुछ बेसिक मसाले डालेंगे। तो वो कुछ हमारे पास यूँ हैं, 2 चम्मच नमक, 1/4 चम्मच हल्दी और 2 चम्मच तिक्का मसाला है हमारे पास, धदरी मिर्च है, सूखा धनिया है, थोड़ी सी अजवाइन है, काली मिर्च है। ये हम इसके अंदर ऐड कर देंगे। ये हमने इसके अंदर ऐड कर दी सारी। अब इसको हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसको हमने अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। अब इसको हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ठीक है। अब हमने लेमन ले लिया था 2 चम्मच। इसमें हम ज़र्दा रंग मिला के ताकि चिकन का जो कलर है ना वो हमारा खूबसूरत आए, ये हमने ऐड कर दिया है। इसको हम अच्छी तरह मिक्स करके इसको भी इसके अंदर हम ऐड कर देंगे। ठीक हो गया। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको हमने हाथों से ही अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। ये रेसिपी आप मेरी ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताइएगा। आप जब आप इसको ट्राई करेंगे और मुझे कमेंट में लाजमी बताइएगा कि आपकी ये चिकन स्टीम जो पीस हैं वो मेरी रेसिपी ट्राई करके कैसे बने हैं। अच्छा, अभी हम एक एक करके इसके अंदर मसाला ऐड कर देंगे। ये हमने अच्छी तरह से इसका ब्लड निकाल लिया था। ये हम एक एक करके इसके ऊपर मसाला हम डाल देंगे अंदर तक। ये हमने डीपली कट हमने पहले लगा लिए थे। हमने इसको अच्छी तरह से मसाला लगा लिया था। इसकी मैरिनेशन हमने अच्छी से तरीके से कर ली है। अंदर तक हमने इसके ये जो हमने मैरिनेशन हमने बनाई है इसकी, वो हमने मसालों के अंदर से अच्छी तरह इसको हमने लगा दी है। अब हमने इसको 2 घंटों के लिए रेस्ट दे देना है। आप चाहे तो इसको ओवरनाइट भी रख सकते हैं। ओवरनाइट रखने से क्या होगा कि ज़्यादा अच्छे बनेंगे और ज़्यादा इसका टेस्ट अच्छा आएगा। मुझे जबकि जल्दी फ्राई करने थे इसलिए मैं सिर्फ 2 घंटों का रेस्ट दे रही हूँ। चले अब हम 2 घंटे के बाद मिलते हैं। लहसुन अदरक पेस्ट अगर मैं भूल गई थी वो अब मैंने बाद में डाल दिया। इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और 2 घंटों के लिए रख देंगे। अच्छा, अब हमने स्टीमर प्रेशर कुकर ले लिया था स्टीम वाला। इसमें हमने 2 गिलास पानी ऐड कर लिया था। अब हम इसमें इसके अंदर जो हम इसके अंदर हमने पीस रखने हैं, इसको हम स्टीमर बोलते हैं, वो हम लगा देंगे। ये हमने इसके अंदर स्टीमर लगा दिया था। अब हम 1 बाय 1 इसके अंदर पीस रखते जाएंगे।
ये हमने इसके अंदर जो मैरिनेशन करके हमने पीस रखे हुए थे वो हमने इसके अंदर ऐड कर दिए। अब हम प्रेशर कुकर लगा देंगे और 20 मिनट तक इसका मतलब वेट लगा देंगे। हमने प्रेशर कुकर लगा दिया था और 2 सीटी आने पे हम इसका वेट उतार लेंगे और 20 मिनट के लिए हम इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। अच्छा, ये देखिए वेट आना हमारा स्टार्ट हो चुका है। अब हम इसको 20 मिनट के लिए वेट देंगे ताकि जो हमारा चिकन है वो अच्छी तरह सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद हम वेट को उतार के फिर इसको हम फ्राई की तरफ लाएंगे। ये देखिए पीस हमारे स्टीम हो चुके थे। अब हम इसको बिल्कुल थोड़े से ऑयल में हम इसको फ्राई करेंगे। चलिए अब इसको हम निकालते हैं, फिर हम इसको फ्राई करते हैं। ये देखिए अब हमने एक फ्राई पैन ले लिया था, उसके अंदर हमने थोड़ा सा ऑयल ऐड किया। अब हम एक एक करके इसमें पीस फ्राई करेंगे। ये पीस हमने इसमें ऐड कर दिए थे। आपने बिल्कुल लो फ्लेम पर आपने पीस फ्राई करने हैं क्योंकि पहले से ही ये स्टीम हुए हुए हैं। अब 5 मिनट हमने इसको लो फ्लेम पे हमने इसको फ्राई करना है। उसके बाद मैं आपको डिश आउट करके इसकी फाइनल लुक दिखाऊंगी। देखिए पीस हमने फ्राई कर लिए थे। यह पीस बन के हमारे रेडी हो चुके हैं। अगर आज की रेसिपी आपको मेरी पसंद आई हो तो मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।